સાહેબજી અમરનગરથી આપણે કોઈ ફોન આવ્યું હતું હા અમરનગરથી હા તમારે ગાય બીમાર है आप आया नहीं बताते कोई नाम स्टाफ है नहीं मिलो स्टाफ मतलब कि आपके स्टाफ अवेलेबल नहीं है हमारे यही तो नाम क्यों एंग ऊँटों में है ऊँटों में कटे उठाओ में कैमल में कट ना कटे हीरो का हीरो थी बारे हीरो में थे हीरो के बारे में तो एम्बुलेंस तो पड़ी है हाँ तो वो ड्राइवर वैसे घूमने लगे एंग ऊँटों में लगा रही है ले मु ड्राइवर हूँ मुझे बताओ हाँ तो मेले करेगा ना ना दादागिरी की है। दादागिरी नहीं वही कह रही हो क्या सुबह थे वो तमीज से बात करी रही हो हाँ एक सेकंड लागी ऑर्डर हाँ भले सेकंड लागे 2 सेकंड लागे मुका कह रहे सुबह थे आप के फोन આવી રહ્યો हाँ तो अमरनगर थी नारो कोई दायित्व नहीं तो दायित्व और एक्चुअल नगर पालिका रखो ना कंपाउंडर कटा है आप प्राइवेट संस्था है प्राइवेट संस्था 24 घंटा है ना हाँ 24 घंटा संडे छुट्टी रही है हाँ संडे छुट्टी रही है संडे शूटिंग करो नहीं करो वो हमारे मर्जी अच्छा यो हाँ नगर पालिका में हाँ ठीक है नगर पालिका मतलब हटा दे कोई ट्रीटमेंट वास्ते कोई नहीं आया कोई नहीं आया देखो भाई साहब है अपने सिरोही गौशाला ऑफिस है